एक ऐसी भूतिया शिप है जो कई सालों से समुद्र में भटक रही है। और क्या आपको पता है कि हमें हिचकी क्यों आती है? और क्या आपने दुनिया की सबसे बदसूरत फिश को देखा है? और क्या आप जानते हैं कि समुद्री लुटेरे इस तरह के आई पैचेस क्यों पहनते हैं? और आज हम आपको बताएंगे कि कैसे सांप ने हस्बैंड से कराई वाइफ की पिटाई। तो बने रहे वीडियो के एंड तक। नंबर 7, अमेरिका में मरने वाले 100 लोग ऐसे हैं जिनकी डेड बॉडीज को लिक्विड नाइट्रोजन में फ्रोजन करके रखा गया है। इन 100 लोगों में बेसबॉल के लेजेंड टेड विलियम्स भी शामिल है, जो इस इंतजार में है कि इन्हें फ्यूचर टेक्नोलॉजी से दोबारा जिंदा किया जाएगा। नंबर 6, स्क्रीन पर दिख रही इस फिश का नाम ब्लॉब फिश है। ये फिश दिखने में बहुत ही विचित्र और अजीब दिखती है, इसलिए इस फिश को दुनिया की सबसे बदसूरत यानी वर्ल्ड्स मोस्ट अगलीस्ट फिश के नाम से भी जाना जाता है। नंबर 5, क्या आपको पता है कि स्टैचू ऑफ लिबर्टी के ताज तक पहुंचने के लिए आपको कितनी सीढ़ियां चढ़नी पड़ेगी? तो सुनिए, अगर आपको स्टैचू ऑफ लिबर्टी के ताज तक पहुंचना है तो आपको 354 सीढ़ियां चढ़नी पड़ेगी, जो कि काफी ऊंचा है। नंबर 4, क्या आपको पता है कि समुद्री लुटेरे इस तरह के आई पैचेस क्यों पहनते हैं? क्योंकि समुद्री लुटेरे रात के वक्त ही कश्तियां लूटते हैं। पायरेट्स रात के अंधेरे में साफ देखने के लिए ऐसा करते हैं, क्योंकि हम एक आँख को अच्छी रोशनी वाली जगह पर बंद करके अंधेरे में खोले तो वो आँख अंधेरे में अच्छी तरह से देख पाएगी। और यही वजह है कि पायरेट्स यानी कि समुद्री लुटेरे अपनी एक आँख पर आई पैच पहनते हैं। नंबर 3, आज हम आपको एक ऐसी घोस्ट शिप के बारे में बताने वाले हैं जो कई सालों से म्यांमार के समुद्री तट पर दौड़ रहा था। दरअसल 2011 में जुहू बीच पर एमवी विजडम नाम की एक शिप आकर रुकी, जिसे देख वहाँ मौजूद मछुआरे खौफजदा हो गए, क्योंकि जब बीच पर मौजूद मछुआरों ने शिप में जाकर देखा तो वो शिप पूरी तरह से खाली थी। मतलब उसमें ना कोई कैप्टन था और ना ही कोई क्रू मेंबर और ना ही कोई लगेज था। ये जहाज कई सालों से म्यांमार समुद्र तट पर इधर उधर दौड़ रहा था, लेकिन अचानक ये एक सैंडबार से टकराने के बाद रुक गया। तब जाकर लोगों को पता चला कि ये शिप बहुत ही रहस्यमय तरीके से समुद्र तट पर दौड़ रहा है, जिसमें कभी कोई सवार ही नहीं था। नंबर 2, एक औरत अपने बेड पर सांप की छाप वाला यानी स्नैक प्रिंटेड पजामा पहनकर सो रही थी और अचानक उसका एक पांव ब्लैंकेट के बाहर आ गया। जब उस औरत के हस्बैंड की नजर उस पर पड़ी तो उसे लगा कि बिस्तर में सांप घुस गया है, जिसके बाद उसने अपनी वाइफ के पैर को मारकर बुरी तरह से जख्मी कर डाला। और इस तरह से एक सांप की वजह से हस्बैंड ने अपनी वाइफ की ही पिटाई कर डाली। नंबर 1, क्या आपको पता है कि हमें हिचकी क्यों आती है? तो चलिए इसकी वजह हम बताते हैं। हिचकी आने की कई वजूहात हो सकती है। इनमें से कुछ शारीरिक है तो कुछ मानसिक। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि तंत्रिका में आई दिक्कत दिमाग और डायाफ्राम से जुड़ी होती है। बहुत ज्यादा और जल्दी खाने की वजह से भी हिचकी आती है। इसके अलावा ज्यादा नर्वस या उत्साहित होने से, कार्बोनेटेड ड्रिंक या बहुत अधिक शराब पीने से भी हिचकी आती है। तनाव, तापमान में अचानक बदलाव या फिर कैंडी या च्युइंगम चबाते समय मुंह में हवा भर जाने की वजह से भी हिचकी आती है। अब अगर आपको कभी हिचकी आए तो ध्यान रखिएगा कि इनमें से कोई एक वजह हो सकती है, जिस पर कंट्रोल करके आप अपनी हिचकी को आसानी से बंद कर सकते हैं। हिचकी रोकने के लिए मुंह ऊपर करके पानी पिया जाए तो उससे हिचकी बंद हो जाती है। आपको इनमें से कौन सा फैक्ट सबसे ज्यादा अमेजिंग लगा, हमें कमेंट में जरूर बताइए। और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि उन्हें भी पता चले कि आप कितने मजेदार फैक्ट्स देखते हो। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।